आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसमें हम रोड कंस्ट्रक्शन की लेयर के बारे में आपको बताएंगे, जिससे सिविल इंजीनियर भाई को बहुत मदद होगी। सिविल इंजीनियर भाई को बहुत मदद होगी। हम क्या करते हैं, जब भी कोई रोड कंस्ट्रक्शन करते हैं उसमें सबसे पहले हम उसको बिल्कुल क्लीन करेंगे। जिस एरिया में हमने रोड कंस्ट्रक्शन करनी है उसमें से ग्रास बिल्कुल क्लियर कर देंगे। छोटी मोटी झाड़ियाँ हैं उसको क्लियर कर देंगे। लेवल अगर हमारा सरफेस अनइवन है तो उसको लेवल में कर देंगे ग्रेटर से। उसके बाद हम क्या करेंगे, उस लेवल एरिया के हम लेवल लेंगे। लेवल क्या होता है, एनजीएल लेंगे। सबसे पहले नेचुरली सरफेस लेवल बोलते हैं इसको, नेचुरली एनजीएल नेचुरली ग्राउंड लेवल, इसको नेचुरली सरफेस लेवल भी बोल सकते हैं, नेचुरली सरफेस लेवल। और ओजीएल भी बोलते हैं, ओरिजिनल ग्राउंड लेवल। वो लेवल लेने के बाद हम उन लेवलों को रिकॉर्ड करेंगे। वो लेवल एवरी 15 मीटर पे लेते हैं, एवरी 15 मीटर पे लेंथ वाइज लेते हैं और विड्थ वाइज रोड के अकॉर्डिंग लेते हैं, कितनी विड्थ में हमने रोड कंस्ट्रक्शन करनी है। उसके बाद क्या होगा, उसमें 200 mm की हम एम्बैंकमेंट की लेयर डालेंगे। एम्बैंकमेंट मीन्स सोइल, सोइल मीन्स मिट्टी। हम मिट्टी डालते हैं, उसमें 200 mm की लेयर की मिट्टी डालेंगे। लूज 200 डालेंगे और कंपैक्टेड हमें 150 आ जाएगी। उसके बाद जब हमारा सब एम्बैंकमेंट में हम सोइल की लेयर डाल देंगे 150 mm कंपैक्टेड और लूज डालेंगे 200 mm। जब हम उसको डाल देंगे उसके बाद क्या करना, उसकी रोलिंग कंपैक्शन करेंगे। रोलिंग कंपैक्शन करने के बाद एक टेस्ट होता है इसका, डेंसिटी टेस्ट, वो टेस्ट करेंगे। वो टेस्ट कंप्लीट होने के बाद उसके बाद हम सब ग्रेड की लेयर शुरू करते हैं। सब ग्रेड में क्या होता है, वेल ग्रेडेड सोइल, वेल ग्रेडेड सोइल होती है जिसकी हमारे पास सीवियर होती है, एमटीडी होती है। हम क्या करेंगे, उसमें 200 mm की लूज लेयर डालते हैं। 200 mm की गाड़ियों से डंप करते हैं मिट्टी डंप करने के बाद ग्रेडर से हम उसको ग्रेडिंग करेंगे। ग्रेडिंग करने के बाद उसकी रोलिंग करेंगे। रोलिंग के बाद उसकी वाटरिंग करेंगे। वाटरिंग करने के बाद फिर रोलिंग करेंगे। रोलिंग के बाद हम उसकी टेस्ट लेंगे जिसको बोलते हैं डेंसिटी टेस्ट। उस टेस्ट के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। फिर उसके बाद जब हम 150 mm की लेयर डाल के उसको 500 mm ले लेंगे, कर देंगे। एवरी लेयर हमें 200 mm लूज और कंपैक्टेड 150 mm की डालनी है। उसके बाद हमारे पास आती है अगली लेयर जीएसबी, ग्रेनुलर सब बेस मटेरियल। जीएसबी हमारे पास होती है G3 और G6, 2 टाइप्स लेते हैं हम जीएसबी रोड कंस्ट्रक्शन के लिए। ये हम क्या करेंगे, 2 लेयर में डालनी है। हमने क्या करना, पहले 100 mm की कंपैक्टेड लेयर डालेंगे। 100 mm की कंपैक्टेड लेयर डालेंगे, उसकी कंपैक्शन करेंगे, रोलिंग करेंगे, कंपैक्शन करेंगे, वाटरिंग करेंगे। उसके बाद उसकी हम डेंसिटी टेस्ट करेंगे, ग्रेडेशन चेक करते हैं। वो टेस्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। ये दोनों लेयर कंपैक्ट करने के बाद, डालने के बाद उसके ऊपर हम डालते हैं WM वेट मिक्स मैकडम। ये इसकी लेयर होती है 150 mm से 250 mm। वो डिजाइन के अकॉर्डिंग जो भी दी होती है हम डिजाइन के अकॉर्डिंग डाल देते हैं। इसमें भी हम लूज क्या लेते हैं, लूज हमने 33% एक्स्ट्रा लेना कंपैक्टेड का। मैक्सिमम लोगों को यही नहीं पता कि हमें लूज डालना कितना है। वो एक्चुअल क्या होता है, सही क्या होता है, 150 mm को 33% कर लो, लगभग 200 mm बैठेगा 150 के लिए। 200 mm की लेयर हम इसमें वो डालेंगे। इसमें हमने क्या करना, ये भी हमें WM 2 लेयर्स में डालेंगे। 2 लेयर्स में WM डालने के बाद जब कंपैक्ट हो जाएगा, वाटरिंग रोलिंग करने के बाद इसकी कंपैक्शन हो जाएगी अच्छी। कंपैक्शन के बाद हम इसकी डेंसिटी टेस्ट करेंगे। वो टेस्ट भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। उसके बाद में क्या करते हैं, इसके ऊपर हम प्राइम कोट डालते हैं। प्राइम कोट होता है अमलसन का। प्राइम कोट डालने के बाद इसके ऊपर 24 घंटे पहले हम प्राइम कोट डालेंगे। प्राइम कोट करने के बाद 24 घंटे के बाद हमने क्या करना है, इसमें टैग कोट लगाना है। टैग कोट लगा के हम करेंगे डीबीएम डेंस बिटुमन मैकडम। डेंस बिटुमन मैकडम, वो डेंस ग्रेडेड बिटुमन मैकडम। वो लेयर हमारी थिकनेस होती है 50 mm to 100 mm। ये ब्लैक टॉप की लेयर होती है। उसके बाद इसकी कंपैक्शन रोलिंग करेंगे, वाइब्रेटर रोलर से इसकी कंपैक्शन होगी। और 53 mm क्यों पर एक रोलर हमें कंपैक्शन के लिए चाहिए। और इसमें टेम्परेचर का ध्यान रखना होता है, वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। उसके ऊपर हम डालेंगे बीसी, बिटुमन कंक्रीट। बिटुमन कंक्रीट क्या होती है, जिसमें बिटुमन होता है 5.4%। इसका भी वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा इसकी वीडियो। और इसकी थिकनेस है 32 to 60 mm। अच्छा सर, ये वीडियो आपको अच्छा लगा, थैंक यू।